गुड आफ्टरनून पांडे जी, सर, गुड एजेंसी, आफ्टरनून। जॉनी थॉमस, मनीषा जी इज देयर, मिस्टर तिवारी, सरिता जी इज देयर, वंदना राजपूत इज देयर एंड रत्ना बोस। सो आई वेलकम यू ऑल ऑन दिस ट्रेनिंग। यू बीन वेलकम्ड एवरी टाइम बाय एवरी रिसोर्स पर्सन एंड आई एम नो डिफरेंट। तो आई थॉट बट स्टिल इट इज माय फर्स्ट इंटरेक्शन विथ यू ऑल, सो इट विल बी वेरी लॉजिकल एंड सेंसिबल टू वेलकम यू ऑल। मैं नहीं जानता कि पोस्ट लंच सेशन आप लोग कैसे करते हैं। मैं उषा चंद्रा मैम सबको देख सकता हूँ, वो तो गाड़ी में चलते चलते सेशन लेती हैं। तो एक्चुअली सर, एक्चुअली मुझे घर पहुंचना है, वहां थोड़ा ज्यादा इजी होता है, लैपटॉप एंड वाईफाई एंड ऑल, तो मैं अभी स्कूल से बस जा रही हूँ। राइट, सो आई मीन जनरली हम जब लाइव सेशंस लेते हैं और वर्कशॉप्स लेते हैं तो पोस्ट लंच सेशन हमेशा बड़ा फेमस होता है कि ये पोस्ट लंच सेशन में भाई पार्टिसिपेंट्स जो हैं वो सोने लग जाएंगे, आप जरा सा ध्यान दीजिएगा, है ना। ये किसी भी रिसोर्स पर्सन के लिए सबसे चैलेंजिंग रहता है, तो इसलिए भी। और थोड़ा सा मैं बस अपने बारे में बता दूं, मैं आशुतोष हूँ, कृष्णा पब्लिक स्कूल से जुड़ा हुआ हूँ। आई डिड माई इंजीनियरिंग बैक इन 1997, मैं BHU से इंजीनियर हुआ और सेल में मैंने 10 साल काम किया और 2007 से कृष्णा पब्लिक स्कूल में मतलब डिजाइन करके मैं एक्टिवली लग गया। उससे पहले सिर्फ एज अ पैशनेट टीचर पढ़ाता रहा हूँ। एंड व्हेन कृष्णा पब्लिक स्कूल रायपुर केम इन, आई बेसिकली रिजाइंड फ्रॉम माई सेल जॉब एंड आई स्टार्टेड, आई यू नो वॉज एक्टिवली इन्वॉल्व्ड हियर। और तब से अब तक की जर्नी अच्छी रही है। There have been a lot of good feedbacks of KPS Raipur, which we have been getting, or we are in that effort of creating that change. इसी दौरान मुझे कई स्कूलों में principals का for CBSE training लेने का मौका मिलता रहा, तो I have been traveling in the country and abroad for educational purposes, also taking trainings and workshops around. तो ये एक मेरी छोटी सी जर्नी का एक स्नैपशॉट है जिसको कह सकते हैं। और आज के जो सेशन है उसमें मैं ज़्यादा तो समझिए कि अपने एक्सपीरियंस को ही शेयर करूँगा, बाकी तो आप लोग सब लोग यू नो यू आर वेरी वेरी कॉम्पिटेंट प्रिंसिपल्स एंड हैव बीन टोल्ड बाय SCERT बाय माय फ्रेंड्स हु हैव टेकन सेशंस दैट यू नो दिस इज़ अ वेरी वेरी prestigious group first of all and pick of the lot jisko kehna chahiye. To jaise kisi IIT ki class mein main IIT ki coaching leta tha bachpan mein, ekdam shuru mein college se aaya aur IIT ki coaching lene laga, to jo bacche padhte the bade ekdam jisko bolna chahiye dakkak, abhi main class mein ghusu aur maths ka pehla question uthau nahi aur wo bacche jo hai bole sir ye to kiya hua hai agla bataiye. Mujhe kuch aaj pehle wale session ki si feeling aa rahi hai. These are those competent principals who kind of know a lot and it will be my time to learn from them. So please feel free and keep sharing your views. Let us have a two-sided session, right? If I become too boring, you can just simply, cut me off there and say, come on, ye jante hain, ye to humne usi session mein kar liya, ye pichle 25 din se hum yahi session kar rahe hain, aap kya sikhayenge? So you can be soft on saying that, but you can definitely tell that, can we debate more and discuss more on other things, which I'll be more than happy to do, right? So let's, without wasting any more time, let's go, absolutely formal. And the current session, the today's session is upon the... On the topic facilitating reflective analysis of school programs and processes. तो मैंने सोचा कि इस बड़े important topic को जब share किया गया था, I was really interested to go, although it is 20th day, so you have had many of the inputs regarding these things during the sessions that you've been attending. So as I said, feel free to talk around and share with me a few things. Although
had there been an in-person session, maybe we could have done a lot of self-assessment sheets we could have made or shared or discussed around, whether it was around leadership and management or curriculum design, planning, review on teaching, learning and assessment, something on safety and hygiene, inclusion, on teacher development, and also on enabling resources. So this we could have done, but no problem. Let's begin with trying to understand, the moment you heard this topic, facilitating reflective analysis of school programs and processes, and the word reflective came, jab aapne is shabd reflective ko suna, to, aur main thodi der ke liye share stop karta hun, main ye puchna chahunga aap sabhi se ki is reflective word ke saath aapne sunte hi saath aapko kya dimag mein aata hai, और वो जब क्या दिमाग में आता हूँ वह मैं कहता हूँ, तो मैं आपसे सुनना चाहूंगा कुछ भी जो आपके दिमाग में आता हो, इंग्लिश में, हिंदी में, बड़ा सा, बड़ा थ्योरेटिकल सा, बड़ा एकेडमिक सा, या बड़ा फिल्मी सा, मैं तो एकदम ओपन हूँ टू लिसन. सो व्हाट कम्स इन टू योर माइंड व्हेन यू हर्ड द हियर द वर्ड रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्टिव? क्या आपके जहन में आता है लीनू जी? रिफ्लेक्शन सुनते ही साथ पहला शब्द क्या आपके दिमाग में आता है? आप चाहें तो चैट में लिख सकते हैं, आप चाहें तो कह सकते हैं अनम्यूट करके अपने आप को, बट मैं जरूर सुनना चाहता हूं कि रिफ्लेक्शन सुनने से आपके ध्यान में क्या आता है. रिफ्लेक्शन इन अ सिंपल लैंग्वेज, रिफ्लेक्शन इज द इमेज व्हिच इज फॉर्म्ड ऑफ आवरसेल्फ्स ओनली. So science, maybe it is classified the reflected image, the reflective ray, so angle of reflection in science, that is a part of science. But literally speaking, the what we are, the virtual and the real image is the reflection. बिल्कुल बिल्कुल, आपको reflection बोलते हैं, science के reflection वगैरह आता है, और प्रैक्टिकली अपना ही इमेज ध्यान में आता है. और कुछ, और किसी को कुछ आता है या यही आता है तो भी किसी अदर किसी ने और शब्दों में आता है, तो मैं सुनना चाहूंगा रिफ्लेक्शन से. जी सर, इन अनदर वे आल्सो जो हमारे थॉट्स हैं, हमारे जो व्यूज हैं, हमारे ओपिनियंस हैं, सो दे रिफ्लेक्ट, दे गेट रिफ्लेक्टेड इन आवर वर्क्स, द मिशन, द गोल्स, एस्पिरेशंस, व्हाट वी एस्पायर फॉर, द मिशन वी व्हिच वी वांट टू अचीव, सो इन दैट वे आल्सो दे आर रिफ्लेक्टेड इन आवर works, so in that way it is also reflection. बिल्कुल, हमारे हमारे काम में, काम में हमारे अपने प्रतिबिंब नजर आता है ना. जी जी. और another type means definition of reflection is that what our culture, what our customs and what type of संस्कार we give to the children, that is also reflected from their part also, so that is also an example of reflection. बहुत अच्छा है, वो अपना प्रदर्शित करते हैं फॉर्म में. हाँ, उसको भी रिफ्लेक्शन. और किसी को, और किसी को कुछ आता है? मनीषा जी धन्यवाद, थैंक यू मैम. और किसी को रिफ्लेक्शन बोलने से कुछ और ध्यान आता है, कोई बात आती है, कोई गाना आता है भाई, ऐसा भी कोई क्या बात है, कोई सामान आता है, कोई मेमोरी आती है, किसी को कुछ तो आता होगा रिफ्लेक्शन बोलने से. हाँ, नागेंद्र जी पांडे जी, नागेंद्र पांडे जी हैं एक, क्या नागेंद्र पांडे जी सुन सकते हैं मुझको? ब्रजेश पांडे जी, क्या बात है भाई, हमारी टीम जो है वो एकदम शान सी रहती है लगता है. बहुत सारे रिसोर्स पर्सन ने बहुत कुछ प्रश्न किए हैं. हाँ, तो अरे यार कौन जवाब दे वाली बात है. नहीं नहीं, कुछ कहा जाए, कुछ ना कुछ गीत गजल आता है आपको दिमाग में, ये बताइए किसी को. कोई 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 संगीत प्रेमी है इसमें? हाँ जी, हेलो सर, ट्रीजा फ्रॉम सुकमा. सर मेरे मन में एक बात आ रही है कि जैसा करोगे वैसा पाओगे. बहुत अच्छा. जो भी कार्य करेंगे उस वो रिफ्लेक्ट होकर के जिस तरीके से आएगा, तो वो एक ठेठ भाषा हम जिसको बोल सकते हैं, जैसा करोगे वैसा पाओगे. वैसा पाओगे, जो काम करोगे वही रिफ्लेक्ट होकर के सामने आएगा. जो हम अपने बच्चों को सिखा रहे हैं, जो हम अपने स्टूडेंट्स को सिखा रहे हैं, जो कुछ भी हम सिखा रहे हैं, हम उनके सामने जैसा इमेज बनाते हैं
और जो कुछ वो हमसे सीखते हैं वो बड़े होकर के उस प्रकार का एटीट्यूड जैसा व्यवहार वो करते हैं, तो ये भी एक रिफ्लेक्शन से कुछ एक्शन रिएक्शन की तरह से आप कह रहे हैं, है ना? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। और एनीथिंग, एनीबॉडी एल्स, एनी एनीथिंग एल्स? मैं जनरली रिफ्लेक्शन में के साथ में एक एक जो हमारे जीवन से जुड़ा हुआ एकदम सामने है वो है एक फिजिकल एंटिटी जिसको हम हमेशा देखते हैं, उसे उसका जिसका नाम मैडम अभी कह नहीं गई थी, नाम नहीं कहा, मैं नाम सुनना चाहता हूँ भाई उसका। हाँ, क्या रिफ्लेक्शन बोल के आपको कौन सी एक फिजिकल चीज सामने दिखती है जैसे आप रिफ्लेक्शन कहते हैं? एक कौन सर, हमारा फोटोज, हमारा फोटो, जी सर, हमारा फोटोग्राफ मिरर में, वो है रिफ्लेक्शन मिरर में। सर मैं एक शेयर करना चाहूंगी। हाँ जी, हेलो, बिल्कुल सर, yes, एक शेयर, एक अनुभव शेयर करना चाहूंगी। सर मैं बोलने में बहुत हकलाती थी और एक बार जब स्कूल में जब मैं पढ़ा करती थी तो मुझे ऐसा लगा कि मुझे अपने बोलने को या अपने जो भी प्रेजेंटेशन है उसको बहुत सुधारना है, और इसलिए मैं सर जो भी स्पीच या डिबेट वगैरह की तैयारी करती थी उसे मैं अपने आईने के सामने मैं खड़ी होती थी और उसको जोर जोर से बोलती थी। और जब मैं आईने के सामने खड़े होकर, पहले दूसरे दिन सर मैं बहुत शर्माई अपने आप को देख करके, लेकिन जैसे जैसे मैं अपनी कोशिशें करती गई वैसे वैसे मेरा, मेरी बातचीत और मेरा प्रेजेंटेशन बेहतर होता गया सर, और उसके बाद मैंने हकलाना छोड़ दिया और आज मैं एंकरिंग एंकर हूँ सर अपने जगह की, और हर जगह मैं एंकरिंग करती हूँ और अपनी सारी बातों को प्रस्तुत करती हूँ प्रेजेंटेशन की। तो ये एक रिफ्लेक्शन मेरे जीवन में बहुत सुंदर बना रहा मिरर के द्वारा, और मैं बच्चों को भी यही सिखाती हूँ सर। जी हाँ, बहुत बढ़िया, मैंने आपने जिसको मैं कहना ही चाह रहा था। और तो आईने, आईने की अपनी एक कीमत है नहीं क्या, आईने या दर्पण की आईना जीवन में हैरान सा क्यों है? आए, आए, क्या बात है, ये तो मैं सुनना चाहता था। आईना देख के हैरान सा क्यों है, क्या बात है, है ना? आईना मुझसे मेरे पहले सी सूरत मांगे, हाँ, मेरे अपने मेरे होने की क्या मांगे, मेरे अपने होने की कोई बात नहीं। तो आईना जो है या जो जब मैं रिफ्लेक्टिव की बात करता हूँ तो मैं आईने की बात करना चाहता हूँ, और आईने की बात जब करना चाहता हूँ मैं ये जरूर कहना चाहता हूँ, वी नीड टू अंडरस्टैंड हाउ आर वी एसोसिएटेड विद मिरर। हम मिरर से अपने डेली किस तरह से एसोसिएटेड होते हैं, राइट? सबसे पहला मेरे को लगता है वन ऑफ द फर्स्ट थिंग्स दैट वी डू इन आवर डेली रूटीन इज एक्चुअली फेस द मिरर, राइट? और गीत याद आता है सर, दर्पण को देखा तूने जब जब किया श्रृंगार। वेरी नाइस, वेरी नाइस। और मुझे मुझे तो गीत याद आता है कि मेरा मन तेरा मन दर्पण कहलाए, राइट? सुंदर जी, भरे बुरे जो जो भी है ना, देखे और दिखाए। तो जब आप इस मन दर्पण को आप देखेंगे, आपने आपको ये समझना पड़ेगा कि हाउ इज अवर our how are we reflecting on those things, right? As a mirror, it tells two three things. I mean, one beautiful thing of mirror, what ma'am was also telling is it tells the truth. सबसे खास बात है ना, mirror कभी झूठ नहीं बोलता, आईना कभी झूठ नहीं बोलता, correct? Agreed this? Hello. Totally agree. जी. आईना कभी झूठ नहीं बोलता है, इट टेल्स द ट्रूथ, इट टेल्स द रियलिटी, राइट? और इसलिए ये सेशन बड़ा कीमती है, क्योंकि हम इस सेशन से एक बात तो सीख जाएं कम से कम कि हाउ वी हैव टू बी रियल, ट्रू, एंड हाउ वी हैव टू नो दैट, राइट? दैट इज द बिगेस्ट पर्पस। पहले तो हम जाने ना, अगर तो अच्छा, आप अगर मान लीजिए आपके घर में आईना ना हो, इमेजिन करिए वो दिन जब आपके घर में आईना ना हो और आप सुबह उठें और ऑफिस जाने के, स्कूल जाने के, प्रिंसिपल हैं आप, स्कूल जाना चाहते हैं चाहे चाहती हैं, और आप बिना आईना देखे स्कूल जा रही हैं या जा रहे हैं, क्या कंफर्टेबल लगेगा? विल यू फील कंफर्टेबल? तो
ऑल सर, हर समय लगता रहेगा हम प्रेजेंटेबल हैं कि नहीं है. यस वेरी नाइस. वेदर वी आर प्रेजेंटेबल, क्या मेरे बाल थोड़े से बिखरे हुए हैं, क्या मेरी टाई थोड़ी टेढ़ी सी है, क्या मैंने बटन सही से लगाया है कि नहीं लगाया है, राइट? तो ये जो प्रेजेंट, मेरी कंघी खराब हो गई क्या? सो एवरी टाइम I want to look at a mirror. I want to reflect, get that reflection, right? Why? Because I am thinking, how can I improve? मैं जैसा दिख रहा हूं वो मेरा improved version, best version है कि नहीं है? और अगर नहीं है, बाल बिखर गए, तो क्या मैंने उसे सही कर लिया कि नहीं कर? Right? एक आप bike से चल के आए और आप कहीं जाने वाले हैं, कहीं सेशन लेना है, आप पहले बाथरूम में जाते हैं, वॉशरूम में देखते हैं अपने मिरर में, ऐसा नहीं तो गाड़ी के किसी मिरर में देख लिया, नहीं तो किसी ना किसी जगह अपना रिफ्लेक्शन देख के आप अपने आप को सही करते हैं. अपनी शैडो देख के सही नहीं करते हैं, अपनी रिफ्लेक्शन देख के सही करते हैं, करेक्ट? सो दिस इज द बिगेस्ट पॉइंट दैट वी नीड टू यू नो कीप इन माइंड. एंड एक्चुअली स्पीकिंग, टुडे सेशन इज ओवर विद दिस थॉट. इफ यू हैव गॉट दिस थॉट, इफ यू हैव अंडरस्टूड the name reflect, how, why to reflect, if you have understood, then what to reflect you will know, because it is all about school. aap hamesha school ke bare mein hi sochte hain, right? lekin purpose of reflection agar aapne sahi se samajh liya, right, you have already won the war. academic senses mein chahe मतलब आप इनको इन बड़े बड़े शब्दों के बीच में छुपा लें, राइट? लेकिन जब मैं जो उसका लिटरल सेंस है, जो ट्रू सेंस है, जो पर्पस है, जिसे कहते हैं ना लर्निंग आउटकम क्या है, राइट? लर्निंग आउटकम क्या है इस पूरे पूरे सेशन का, तो वो लर्निंग आउटकम पर्पस सिर्फ यही है. इफ आई थिंक अबाउट, इफ आई सी एंड आई थिंक, आई विल बी एबल टू इम्प्रूव. And the whole process of learning, teaching, learning and schooling system is how to improve. कल जहां थे आज उससे एक कदम बेहतर हैं कि नहीं है. और यदि आप चल रहे हैं, वो कहते हैं ना कि ठहरा हुआ पानी जो है वो सड़ने लगता है, बदबू आने लगती है. यदि आप चल रहे हैं, इंप्रूव कर रहे हैं, डेफिनेटली आप इंप्रूव कर रहे हैं, तो आप आगे भी बढ़ने वाले हैं. एंड दैट्स द कोर ऑफ रिफ्लेक्शन, राइट? ऑब्वियसली if I talk technically, it will help you learn from experience, right? It will help you use your experience and learn from your experience. पिछली बार जब आपके बाल ऐसे थे तो आप उतने सुंदर नहीं लग रहे थे, अब ऐसे हैं तो अच्छे लगते हैं. तो अब from next time onwards, I'll see the mirror and see that is showing me the same angle, right? So that's the experience that it helps me make experience. It also helps me learn from that experience. Right? And thus empowers us to act based on the knowledge. Correct? This is a very, very important thing which we have to understand so far as reflection is concerned. Right? Aur reflection mein aap is reflection ko do tarah se hum consider karenge. Actually, hum kisi bhi, aapko apne badi baar word use suna hoga, stakeholders ki baat ho rahi hoti hai baar baar. Right? So in multiple stakeholders in a school system, I mean, obviously the teacher, the teaching and teacher being one, the administration being the other, the, you know, the SERT or the government being another, the parent being another, the student being another. So there are multiple stakeholders. But hum just as a principal, ya jab hum baat kar rahe the ki, you know, school programs and practices jiska owner in a big way principal hota hai ya hoti hain, वो जब जब आप देखते हैं तो उसमें आपको स्पेशली इस रिफ्लेक्शन को आपको एक तो एडमिनिस्ट्रेटिवली थॉट के साथ मैं शेयर करूंगा, लेकिन मैं ज्यादा समय एक इनिशियल समय एग्जांपल के साथ, मे बी टीचिंग प्रोसेस के साथ करूंगा, क्योंकि द स्कूलिंग सिस्टम इज ऑल अबाउट टीचिंग एंड लर्निंग, राइट? अगर हम टीचिंग एंड लर्निंग नहीं कर रहे हैं तो स्कूल ही क्यों कर रहे हैं? तो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस पे मैं इस पर मैंने पहले हिस्सा ऑफ रिफ्लेक्शन एंड रिफ्लेक्टिव एनालिसिस विल डू ऑन टीचिंग लर्निंग, एंड देन अ सेकंड हाफ वी विल टॉक अबाउट इन द यू नो द एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेसेस इटसेल्फ, द स्कूल प्रोसेसेस इटसेल्फ, बिकॉज़ इन द स्कूल प्रोग्राम्स एंड प्रोसेसेस टीचिंग लर्निंग इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग व्हिच यू नो कंज्यूम्स आई विल से मोस्ट ऑफ आवर टाइम एंड शुड गेट द मोस्ट फोकस आल्सो,
So we will talk about, give this example of reflection, how to do and what to do in this reflection and reflective practices in teaching learning. And then we'll also talk about in the you know, overall bigger sense of the school programs, other programs which are beyond teaching learning. What are the aims? Obviously, the aims are for sure to have some personal records. We do reflective and we do reflect to make some kind of personal records. Now, when I say personal, now you can think of this personal in two ways. One personal is the individual personal, right? You can talk of the individual personal, and sometimes you can talk of this as the, you know, the school person, school as a person, or you as a head of the school, you as a, you know, owner of a system. That is the personal that we're talking of, right? So it helps to self-reflect, khud ko aaine mein dekhne mein madad karta hai process, or also self-evaluate. Hai na? I think you all know the meaning of the word evaluate. Hai na? Apne aap ko assess karna, evaluate karna. Hai na? And then plan your personal objectives. Again, personal objectives, main dono tarah se bolunga, individually. So any owner of a process inside the system, like a teacher, to uske personal objectives ko plan karne ke liye help karta hai. Ya, as an institution, ya as an owner of a program, the, you know, plan the objective of that particular system, right? So that is the that's the bigger aim of reflection. And jaisa ki main bata raha tha, yadi aapko इस चीज के बारे में पता हो, यदि आप रिफ्लेक्ट कर रहे हो, इफ यू आर हेल्पिंग द स्टूडेंट टू, यू नो, यू विल बी हेल्पिंग द स्टूडेंट टू रिफ्लेक्ट ऑन देयर ओन प्रैक्टिसेस एंड एक्सपीरियंसेस, राइट? दे विल बी एबल टू लर्न ओन देयर लर्निंग नीड्स एंड स्टाइल्स, राइट? जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इसका, कि इट विल प्रोवाइड द एविडेंस दैट लर्निंग हैज टेकन प्लेस, राइट? तो ये आपको जो माने टीचिंग लर्निंग का जो स्टेज है, इसमें आपको बहुत हायर ले जाएगा द होल प्रोसेस ऑफ रिफ्लेक्शन, राइट? सो मोर एंड मोर यू आर इन्वॉल्व्ड इन दिस प्रोसेस ऑफ रिफ्लेक्शन, यू मोर एंड मोर यू आर, यू नो, ओनिंग दिस प्रोसेस ऑफ रिफ्लेक्शन एंड फॉलोइंग इट इन अ ट्रू सेंस, यू आर गोइंग टू ओनली हेल्प इन द टीचिंग लर्निंग प्रोसेस ऑफ द चिल्ड्रन, राइट? And the teachers, okay. This is what I was talking about. Then obviously, and promoting of self awareness as a part of personal growth, right? Agar aapko aap self awareness agar aapne develop kar li, to you are surely talking of, you know, personal growth as individuals, because you are just beginning in a long journey of growth, I will say. As the head of these modern institutes of excellence, the schools of excellence, you are developing this, you are going into a great journey of personal growth. I don't know it for sure. So reflection mein karte kya hain? Dekhiye, reflection, I mean, there, you will find a lot of material on internet throughout. So, I mean, jo bhi aapko bataunga, wo kahin na kahin internet se hi resources hain. But I mean, a quick journey or multiple times is tarah ki cycles aap dekhenge, right? Starting from what do I know, right? The reflection sabse pehle reflection ke liye aina hona jaruri hai, hai na? Ye aine ke bina to reflection hoga hi nahi. Lekin aina ho karta kya hai? Aina hame ye dikhane wala hai ki kya main janta hoon us jagah ke bare mein, us cheez ke bare mein. क्या मैं जान गया आईना होने से, क्या देख लिया? आईना है लेकिन उसके ऊपर पर्दा पड़ा है तो क्या फायदा? आईना है लेकिन लाइट गोल है तो क्या फायदा, राइट? तो आईने से सिर्फ काम नहीं चलता. इफ यू हैव अ रिफ्लेक्टिव प्रोसेस इन योर स्कूल बट नॉट बीइंग फॉलोड, देयर इज नो पॉइंट, राइट? सो होना एक बात है, बट आई नीड टू अंडरस्टैंड, आई हैव टू टेक द स्टॉक ऑफ व्हाट डू आई नो, राइट? व्हाट डू आई नो, बट एट द सेम टाइम आई शुड नो व्हाट डू आई नीड टू नो, व्हाट इज द कॉन्टेक्स्ट, ठीक है कि नहीं? क्या जानता हूं और क्या मुझे जानना चाहिए? जैसे टीचर क्लास ले रही है, ये जानता हूं, ये ही जानना चाहिए या ये जानना चाहिए कि टीचर क्लास में क्या पढ़ा रही है, राइट? टीचर क्लास के अंदर है ये जानना है, या टीचर क्लास के अंदर कैसे टीचिंग लर्निंग कर रही है ये जानना है. सो व्हाट डू आई नीड टू नो, व्हाट इज द कॉन्टेक्स्ट ऑफ माई ट्राइंग टू अंडरस्टैंड थ्रू दिस रिफ्लेक्शन
और एज अ टीचर एज अ पर्सन एज आई से इफ एज एन इंडिविजुअल पर्सन आई शुड नो व्हाट डू आई वांट टू नो कि मेरे बच्चे एंगेज्ड है कि नहीं है, ये जानना चाहता हूँ, या ये जानना चाहता हूँ कि आप सब इस बात को सुन पा रहे हैं कि नहीं, तो वो जानना चाहूंगा तो सिंपली पूछूंगा अच्छा मेरी आवाज आ रही है, आप लोगों को आवाज आ रही है, तो यू विल रिस्पॉन्ड या यस और नो यू विल से करेक्ट. और एल्स आई नो कि भाई एक SCERT से कोई होस्ट बैठे हुए हैं, वो बता देंगे कि भाई आशुतोष सर आपकी आवाज नहीं आ रही है, सर आप बता देंगे ना जब मेरी आवाज नहीं आएगी. हेलो वॉइस इज ऑडिबल ना. देखिए थोड़ा सा रिफ्लेक्ट किया मैंने कि पता चल रहा है कि मैं एक तरफ से बोले जा रहा हूँ बैटिंग किए जा रहा हूँ, उधर साइड कोई है ना बॉलर बॉलिंग ही नहीं कर रहा है, ऐसा तो नहीं चल रहा है. तो आई लेट मी हैव सम फीडबैक पर से राइट. रिफ्लेक्शन इज समथिंग टू गेट अ ट्रू यू नो अ फीडबैक गिव्स अ गुड फीडबैक टू अस राइट. So as I was talking, we will talk about teachers first, the reflective teaching first, and then we will talk about reflective practices in the school system, right? So we are talking of teachers using this practice for continuously, constantly. Ye important, constantly looking into their own actions and experiences, right? तो पहले टीचिंग लर्निंग की जब हम बात कर रहे हैं तो पहले इस सिस्टम को देख लें. आपके स्कूलों में ये सिस्टम अगर आपने डेवलप कर दिया जहां टीचर्स कॉन्स्टेंटली अपने एक्शंस और एक्सपीरियंसेस को रिफ्लेक्ट अपॉन करते हैं, दे डू अ सिस्टमैटिक ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं कि एडहॉक नहीं, सिस्टमैटिक. ये सिस्टम है, ये प्रोसेस बना हुआ है मेरे यहां कि भाई हर सप्ताह एक बार रिफ्लेक्शन होगा, सिस्टमेटिक इंक्वायरी इनटू देमसेल्व्स करते हैं, अपने आप का रिफ्लेक्शन करते हैं. देयर इज अ सिस्टम मेड बाय यू. आई टेल यू बाय कॉन्स्टेंटली लुकिंग इनटू दीज एक्शंस एंड एक्सपीरियंसेस देयर हैज टू बी प्रोफेशनल ग्रोथ, देयर हैज टू बी इंप्रूवमेंट इन टीचिंग एंड लर्निंग राइट. सो दिस यू नीड टू रियली टेक इनटू कॉग्निजेंस कि भाई आर वी अलर्ट अबाउट डेवलपिंग अ सिस्टम ऑफ रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिस इन अवर स्कूल राइट. रिफ्लेक्टिव टीचिंग में स्पेसिफिकली टीचिंग प्रैक्टिस के बारे में बता रहा हूँ. ऑब्वियसली ये शायद आप लोगों ने अपने कहीं ना कहीं या तो बीएड में या इस पूरे ट्रेनिंग के दौरान भी ये बात कही गई होगी कि यू नीड टू यूज दिस रिफ्लेक्टिव टीचिंग एज अ प्रोसेस राइट. एंड देर आर मल्टीपल स्ट्रैटेजीज टू डू दैट राइट. वन इज सिंपली सेल्फ एनालिसिस. अपनी क्लास खत्म करके आए और अपने आप में सोचा कि भाई कैसी क्लास गई राइट. ये अच्छी गई कि नहीं गई, खत्म. जो हमारे को फील आ ही जाता है एक बार कोई भी टीचर, आप सभी टीचर रह चुके हैं, आप सब जानते हैं, जब क्लास खत्म करके आते हैं तो जैसे मैंने बताया कि मुझे ये पता चल गया कि भाई बच्चे IIT की बड़े टफ टफ क्वेश्चन पूछते हैं है ना. और मैं तो सिंपल एक पर्टिकुलर एक्स बुक से तैयारी करके गया था पहले दिनों में, तो आई रिफ्लेक्टेड अपॉन कि नहीं, इससे मेरी टीचिंग लर्निंग अच्छी नहीं हो रही है, बच्चों की लर्निंग और मेरी टीचिंग अच्छी नहीं हो रही है. सो आई शुड गो बैक and you know prepare for more questions and see more doubt based type of you know questions and create. So that is one way, one of the strategies. There are other strategies like writing journals, keeping a portfolio, observation of students responses, and there are questions at the end of every lesson. So hum kuch specific methodologies ya strategies ko dekhte hain, but usse pehle main aap logon se sunna chahunga ki kya aapne apne teaching learning time mein have you use some strategies specifically iske alawa jo aapne ki hain aur shayad wahi mere presentation mein bhi aayengi. So let me try to listen from you first and then maybe we will go and look at the specific slides that are there and see what can be done and what is maybe being done in different setups. To mujhe aap logon se suno ki kya aap logon ke experiences hain, kaise aapne reflection kiya hai, kis तरह का दर्पण आपने देखा है, किस तरह का आईना आपने देखा है अपनी टीचिंग लर्निंग के दौरान. मैं सिर्फ आपसे आपकी टीचिंग लर्निंग के बारे में पूछ रहा हूँ. आपके स्कूल में क्या होता है, आपके स्कूल के किसी टीचर ने क्या करा, आपने अपने टीचरों से क्या करवाया, नहीं, आपने अपने जीवन में अपने टीचिंग के समय में राइट सेल्फ टीचिंग, या तो अभी भी आप टीचिंग कर रहे होंगे या हो सकता है एडमिनिस्ट्रेशन में आ गए हो तो 4-5 साल पहले तक टीचिंग करते हो. तो मैं आपकी टीचिंग लर्निंग के फीडबैक लेना चाहता हूँ कि किस तरह से आप रिफ्लेक्ट करते थे, किस तरह से आप रिफ्लेक्शन लेते थे
अपनी टीचिंग लर्निंग के प्रोसेस को इंप्रूव करने के लिए? कैन आई हियर फ्रॉम सम, हाउ हैव यू इंप्रूव्ड योर टीचिंग लर्निंग? हेलो सर, योर टीचिंग प्रोसेस? यस उषा मैम, आई वॉज इंग्लिश लेक्चरर and when I started my job, the most important thing I found was all the children who were coming in 9th class, mm-hmm. they were very poor in English, mm-hmm. they did not know even parts of speech, mm-hmm. And I faced the problem in teaching them every word we have to, every word which were taught to them was to be told in Hindi, was to be translated into Hindi. Slowly I found, if I took part of speech, and especially verb portion, what is helping verb and main verbs. So every time when I started with the 11th class, every year, I made it a point to start with the parts of speech. And it was very, very helpful in carrying on later on. Very good. तो आप इस रिफ्लेक्शन को एक एक्सपीरियंस किया आपने और उसके बेसिस पे कोई एक्शन आपने लिया, करेक्ट? देयर वाज एन एक्सपीरियंस व्हिच यू फाउंड एंड देन यू टुक एन एक्शन इन द फॉलो अप इयर्स, राइट? इफ आई हैव टू से, यू एडजस्टेड योर लेसन प्लान अकॉर्डिंगली, कैन आई से दैट? या, वेरी नाइस, वेरी नाइस. एनीथिंग, एनीबॉडी एल्स? कोई स्पेसिफिक और कोई तरीका आपने अप्लाई किया? Any other experience, any other method that anybody else has used for reflection? Hello? Reflect karne ke liye, ji. Friza. Hello. Who's speaking? Sir. Yeah. First time jab Friza from Sukma. Friza. Hello. Yeah, Friza, I can hear you. Hello. Yes, Trisha, we can hear you. Yeah, sir. जब मैंने मैंने जब starting की sir अपनी service, और मैं private job में थी और वहाँ पर बहुत अच्छे students मुझे मिले, और जैसे ही मैं state में मेरा selection हुआ तो मैं मुझे interest नहीं था state में आने का, लेकिन मैं बहुत fed up थी, बहुत tense थी. तो मेरे एक student ने मुझसे कहा कि मैडम जब आप हमारे स्कूल में आई थी तो हमें कुछ नहीं आता था, आपने हमें सिखाया, और हमें विश्वास है कि आप जब दूसरे स्कूल में जाएंगी तो आप सिखाएंगी. और वो प्रेरणा स्रोत रही, और उसके बाद मैंने यहाँ कर सिखाया सर, और मुझे बहुत अच्छा रिफ्लेक्शन स्टूडेंट से लोगों ने सुना, मैंने जो कुछ सिखाया. Excuse me, Teresa. I am wanting a specific methodology, a specific strategy, जो आपने use की for reflection, right? इस तरह से. तो I got your point. एक मैं इसमें से एक चीज निकाल के ले जाऊं कि आपने एक student feedback method को use किया as your own reflection. Somebody, some student gave you a feedback and that you use as a as your reflection, right? Okay, fair enough. Send somebody else. Yes. मैं किसी और से सुनना चाहूँगा. Anyone else? कोई और जो आप methodology use करें या आपने आप reflection कैसे, आपको आपकी teaching के बारे में feedback मिला, कैसे आपने उसको reflect upon किया और फिर उसको improve किया, ये मैं सुनना चाहता हूँ. और मैं sir, कि कोई भी ऐसा teacher है जो ब्रह्मा है और शुरुआत के पहले दिन से ही best teacher बन गया, वो एक journey है, उस journey के बारे में सुनना चाहता हूँ reflection के point of view से. Yes, Manish. Sir, yes. Through my experiences for some years, after some years of teaching, I found that we cannot make fluency in English in government schools where it is a second language. So through the translation method, method, they just go and converting from English to English. They will be placing subject for plus verb plus object. This is the pattern in English, but in Hindi subject, then objects come, then verb comes. So through translation method, it is a different pattern. So through translation method, a student will never be fluent in English, spoken English, because his mind will go on translation. They will be translating the things in English and then saying, speaking. So what I, through my experiences, I developed the concept of direct teaching, direct methodology of teaching. That means you should think
टाइमिंग इन इंग्लिश एंड डायरेक्टली गिविंग द स्मॉल कमांड्स टू स्टूडेंट्स एंड थ्रू दिस वे ग्रेजुअली इंक्रीजिंग द वोकैबुलरी एंड मेकिंग द कमांड्स कन्वर्टिंग द कमांड्स इनटू लॉन्ग सेंटेंसेस. सो दिस इज द डायरेक्ट मेथडोलॉजी ऑफ टीचिंग एंड ऑलवेज इंसिस्ट स्टूडेंट्स दैट यू शुड नेवर लर्न थ्रू ट्रांसलेशन मेथड बिकॉज योर माइंड विल बी गोइंग ओके ट्रांसलेटिंग. जस्ट अ सेकंड मनीषा. सो आई विल से दिस वे. You experienced a failure in a particular methodology. Yes. And you changed the methodology and by change your teaching methodology, right? Yes. And this reflection was based on basically the outcome of the students. Student ka outcome dekha aapne, that needed a change. You wanted to improve the outcome and therefore, okay. Anybody else, anyone else in any other method that helped you reflect? मेरा focus reflection पर है, आपकी methodology पर नहीं है, ये ध्यान रखिएगा. मैं सिर्फ ये चाह रहा हूँ, मैं आपकी बातों से ये जानना चाह रहा हूँ कि उस reflection की क्या process आपको लगा, कब पता चला, कैसे पता चला, कौन से आईने ने आपको दिखाया, ये मैं जरा focus करना चाहता हूँ. Anybody else? There are so many participants and I would listen to them. Hello. जी. Hello. Good afternoon, sir. Vandana Rohila here from Raigarh. Sir, जब मैंने join किया था यहाँ school में तो यहाँ ये पाया कि जैसे शुरू से ही ऐसा था इंग्लिश में कि ग्रामर अलग से पढ़ाया जाए. ग्रामर का पहले डेफिनेशन लिखवाया जाए, फिर एग्जांपल लिखवाया जाए, फिर उसको रटने के लिए कहा जाए, उसके बाद फिर उसमें फंक्शनल पे काम किया जाएगा. जब मैं गवर्नमेंट स्कूल में ज्वाइन की तो बच्चे भी यही बोलते थे, पहले वाली जो मैडम है या सर थे वो हमको पहले लिखवाते थे व्हाट इज नाउन, ये वो जो भी. तो मुझे वो वाला मेथड थोड़ा सा कम पसंद आता था. मैंने चेंज करके बच्चों से बोला कि जब हम टेक्स्ट पढ़ेंगे तो टेक्स्ट जो है जो पूरा उसके अंदर ही सारा ग्रामर है, एक ही पैराग्राफ में सारे प्रीपोजिशन सारी चीजें मिल जाती हैं हमको. तो मतलब मैंने ये स्टार्ट किया था उस समय से कि एक पैराग्राफ में जितना ग्रामर यूज किया गया है उसके हिसाब से उनको लिटरेचर प्लस ग्रामर दोनों एक साथ चले. इसी हिसाब से मैंने अपने आप में चेंज किया और मैं सोचती हूँ कि ऐसे ही पढ़ाया जाए. अगेन आपका रिफ्लेक्शन जो आया जो वो आपका अपना रिफ्लेक्शन नहीं था, वो प्रीवियस के आपने रिजल्ट का देखा है, प्रीवियस स्टेटस को, करंट स्टेटस को, वो आपने अपने मेथड को इम्प्लीमेंट किया. और हम उसके मेरी जर्नी इसके बाद की है कि फिर आपने जब इम्प्लीमेंट किया फिर आपने क्या ऑब्जर्व किया या कैसे ऑब्जर्व किया कि आपके में उसका ऑब्जर्वेशन ये है सर कि बच्चे जो फियर था बच्चों को ग्रामर के लिए कि ये याद नहीं हो रहा है, अलग से डर जाते हैं बच्चे टेंस पढ़ना है, क्लॉज पढ़ना है, ऐसा जो डर था बच्चों के मन से वो थोड़ा नहीं. अगेन स्टूडेंट परफॉर्मेंस को आपने यस सर दे परफॉर्म वेरी वेल देन मेनी ऑफ द ग्रामर दे लर्न फ्रॉम लर्न थ्रू लिटरेचर ओनली. आई गॉट इट. एक सेकंड. सो मेरा ये तीनों चारों लोगों से सुनने के बाद अगेन आप सभी लोगों से ये कहना है कि देखिए हमारी जनरल जो प्रवृत्ति है, जो जनरल मेथडोलॉजी है, जो जनरल वे है हमारा, वो आउटवर्ड्स देखने का है. ठीक है, ज्यादातर जनरल ये है कि उन वहां क्या चल रहा था, बच्चे कैसा परफॉर्म कर रहे थे, बच्चों में लर्निंग कैसे हो रही थी, क्या नहीं हो रहा था, ये जनरल आउटवर्ड देखने का है. राइट. और रिफ्लेक्शन थोड़ा मन दर्पण कहलाए, रिफ्लेक्शन का पर्पज है इनवर्ड देखने. So, ये एक बहुत डिफरेंट अप्रोच है और इस बात का बड़ा ध्यान रखिएगा. ये बड़ा डिफिकल्ट है. राइट. इतना आसान नहीं है इस प्रोसेस को, इस मेथडोलॉजी को अपने में अडॉप्ट करना. राइट. रिफ्लेक्शन का मायने है कि इनवर्ड देखना. करेक्ट. इनवर्ड देखना मतलब मेरे को क्या कुछ बातें बाहर की बातों को जरूर उसमें सपोर्ट सिस्टम में दिखती हैं या उससे एसोसिएटेड रहती हैं, बट मेन पर्पज है इनवर्ड देखना. So let's see, I mean, let me talk about the first methodology, which is very common, very important, but many a times we just kind of miss it, right? Now, this is a very easy process of reflection. The first methodology I'm talking of is journaling or diary, right? The reflective journal. Aur jo bhi main keh raha hoon, ye yaad rakhiye, main baat kar raha hoon system banane ki, process banane ki, one-off karne ki nahi. ये इस गर्मी की छुट्टी में ये हमने कर लिया, या उस वो बच्चे जब नहीं कर रहे थे और एनुअल एग्जाम का रिजल्ट आया और इंग्लिश का परफॉर्मेंस खराब हुआ तो मैंने ये सोचा कि ये मेथड लगा दूं. नहीं नहीं, मैं बात कर रहा हूँ एक सिस्टमिक प्रोसेस की, सिस्टमैटिक प्रोसेस की, डे आफ्टर डे
even if it is month after month, even if it is week after week, if it is 2 months after 2 months, but a systematic process, right? And as fast as possible will help you grow in that developmental continuum in a better way, right? So now, because there are a lot of issues inside the classroom, lot of issues. Sirf ek nahi hai ki, jaise aapne bataya ki bachchon ko hum jab ye is tarah se English padhate the to unko nahi samajh mein aata tha ya unki performance nahi aati thi, fir humne apne method change kiya. Ye ek one of the methods hai. Yes, you need to kind of note it down. You need to write it down. अपनी डायरी में आपने ये लिखा कि इनको ये समझ में नहीं आ रहा है, right? And then you change your lesson plan based on that. This is a very, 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 very important and very crucial, methods which you can adopt. Writing it down because you can go back to it. आज मैं आपसे पूछ रहा हूँ, मान लीजिए आप में से कुछ बोले, रुकिए सर, मैं अपनी reflective general diary लेके आता हूँ और ये देखिए. मेरे 2019 में ये चेंज रिफ्लेक्शन थे, मेरे 2020 में ये रिफ्लेक्शन है, 2018 में ये रिफ्लेक्शन था, 2016 में ये रिफ्लेक्शन था. लाइक आई हैव लाइक 10 रिफ्लेक्शंस बैक देयर इन 2018 व्हिच इंप्रूव्ड व्हिच चेंज्ड फ्रॉम हियर टू देयर एंड दिस इज व्हाट इट हैपेंस. सो वी नीड टू गो ऑन दैट डेवलपमेंटल कंटिन्यूम. एक के बाद एक सीढ़ी हमारे अपनी टीचिंग मेथोडोलॉजी में जो हम बोलते हैं एक्सपीरियंस जिसको कह रहे हैं, वो एक्सपीरियंस एक्चुअली रिफ्लेक्शन के साथ ही आ रहा है. कैन वी एक्चुअली राइट इट डाउन इज समथिंग व्हिच आई एम टॉकिंग अबाउट, राइट? So let us we can use this as one of the methodology. Bada simple hai, simple sa teaching format. Aap aisa simple sa likh sakte hain ki bhai humne ye topic ye learning outcome rakha tha, student ye learning outcome ke sath aisa ye shuru kiya tha, but student ka response ye raha tha for an activity ya for a particular, let's say kabhi nahi hota science ki koi activity humne kiya ya koi particular question humne kiya wo bachchon ko bahut easy laga, बहुत डिफिकल्ट लगा, रिफ्लेक्ट इट अपॉन, पुट इट डाउन देयर, राइट? कैन वी हैव अ जर्नल फॉर दैट इज व्हाट आई एम टॉकिंग ऑफ. हैव यू कैन हैव दिस रिफ्लेक्शन आल्सो बेस्ड ऑन रिलेशनशिप विद स्टूडेंट्स. यू कैन आल्सो हैव बेस्ड ऑन यू नो ऑन देयर फ्रीडम टू आस्क देयर क्वेश्चंस, राइट? सो व्हाट वी आर टॉकिंग ऑफ इज हैविंग अ रिफ्लेक्टिव जर्नल रिटन डाउन इन अ सीक्वेंशियल फॉर्मेट. दिस इज व्हाट यू कैन यूज. वेरी वेरी फेमस वर्ड इज एक्शन रिसर्च. किसी ने एक्शन रिसर्च वर्ड के बारे में सुना है? आप लोगों को कहीं किसी सेशन में पढ़ाया गया या कुछ पहले कभी सुना है आपने एक्शन रिसर्च? एनीबॉडी? सर सर जी सर जी जी भाई पांडे जी, पांडे जी, एक्शन रिसर्च के बारे में आपने किस कोई सेशन किया या कहीं पढ़ा है आपने? जरा बताएंगे हम लोगों को, थोड़ा सा बताइए इसके बारे में. पढ़ा सर, कुछ है कि रिवाइज करें हम लोग एक दूसरे दोनों साथ में करें थोड़ा सा. पढ़ा है कुछ एक्शन रिसर्च के बारे में? राजीव गांधी में आता था, एक्शन रिसर्च करवाया जाता था भाई टीचर, ऐसा क्वेश्चन आंसर दिए जाते और उस क्वेश्चन को आंसर लिया जाता. जी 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 सर जी सर. तो एक्शन रिसर्च में क्या क्या बड़ी बात है एक्शन रिसर्च की, जो सबसे खास बात है, जो वर्ड ही अपने आप में लग रहा है एक्शन और रिसर्च, राइट? एक्शन भी करना है और रिसर्च भी करना है, ये अपने आप में ही क्लियर बता रहा है ना? तो इसके लिए हम ये हमारे अपने आप में एक रिफ्लेक्टिव प्रोसेस है, ये जान लीजिए, राइट? और इसका खास बात है हाइपोथेसिस एक हम लेके चलेंगे, राइट? ठीक है पांडे जी, सही सही बात है सर सर. एक हम हाइपोथेसिस लेके चलते हैं, राइट? और क्या हाइपोथेसिस, किस तरह के हाइपोथेसिस हो सकते हैं टीचिंग लर्निंग इंप्रूव करने के लिए, किस तरह के, कोई भी छोटा सा हाइपोथेसिस कोई बताएं जरा. यस सर, प्रॉब्लम के लिए वी yes sir, like my dissertation was based on there is no difference in guidance needs in of boys and girls in higher secondary classes. So is छोटे टॉपिक्स भी ले सकते हैं एक्शन रिसर्च. इट इज स्मॉल फॉर्म ऑफ डिसर्टेशन और रिसर्च. जैसे मींस द मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स इन गवर्नमेंट स्कूल्स बिलोंग टू लोअर इकोनॉमिक क्लास. तो दिस हाइपोथेसिस वी टेक एंड अल्टीमेटली वी मेक आउट सम टूल्स एंड विद द हेल्प ऑफ टूल्स एंड सम टाइप लाइक सम क्वेश्चन आयर और दैट एंड विद सम इन सम सैंपल ग्रुप वी टेक वी डू द रिसर्च एंड वी प्रूव द हाइपोथेसिस is right or wrong. Hello.
हेलो, आई कैन हियर, बताएं प्लीज। क्या मेरी आवाज नहीं आ रही है? हाँ सर्विस सम टूल्स एनी सैंपल ग्रुप वी कैरी आउट द रिसर्च एंड वी अल्टीमेटली वी प्रूव दैट द हाइपोथेसिस इज सीम्स टू बी ट्रू इन दैट वे वी लेकिन डू हमारे टू रिसर्च हमारी हमारी जो हमारी जो एक्शन रिसर्च की बात होगी, ये ऑब्वियसली मैंने जो पीएचडी ग्रांट होती है और वो स्पेसी रिसर्च जो है वो ऑब्वियस वो बड़ी ज्यादा डीप और ज्यादा एग्जॉस्टिव थॉट प्रोसेस लेके चलती है। हमारा एक्शन रिसर्च बड़ा सिंपल सा, छोटा सा भी आप हाइपोथेसिस ले सकते हैं कि व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ समथिंग ऑन स्टूडेंट लर्निंग। जैसे मैडम ने बताया, व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ डायरेक्ट इंग्लिश टीचिंग ऑन स्टूडेंट लर्निंग। ये मेरी हाइपोथेसिस है कि हमारे ये करने से स्टूडेंट इंग्लिश इंप्रूव हो जाएगी। ये मेरा एक्शन रिसर्च है। हो गया जी, ये हाइपोथेसिस हो गई। डायरेक्ट इंग्लिश टीचिंग से बच्चों की इंप्रूव हो जाएगी। या किसी ने कहा कि भाई जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच पहले पढ़ाने से जो है वो बच्चों की स्पीच वाली इंग्लिश लर्निंग इंप्रूव हो जाएगी। ये सिंपल मैंने एक हाइपोथेसिस लिया, दिस वॉज माई हाइपोथेसिस, राइट? और इसको आपने इंप्लीमेंट किया, प्रोसेस में लाए, राइट? और उसके बाद आपने पाया कि ये एक्चुअली में ये सही है। इट डज सो हैपन, एंड इफ डज सो हैपन, दैट्स इट, दैट्स डन, यू हैव रिजॉल्व योर प्रॉब्लम, राइट? सो यू हैव टू टेक अ हाइपोथेसिस, यू हैव टू हाइपोथेसाइज समथिंग, राइट? एंड देन उसके पॉसिबल कॉजेस और सॉल्यूशंस के बारे में एक एक्शन प्लान बना रहे हैं, करेक्ट? फिर आप डेटा कलेक्ट कर रहे हैं, क्या ये सारे बच्चों के साथ हुआ या किसी कम बच्चों के साथ हुआ, या मतलब इस सेक्शन में हुआ उस सेक्शन में नहीं हुआ। हैव डेटा, क्योंकि रिसर्च का मतलब है डेटा। अगर डेटा नहीं है तो रिसर्च नहीं, ये तो आप लोग जानते ही हैं। जब आपने बीएड किया होगा या एमए किया होगा या पीएचडी कर रहे हैं, डेटा नहीं है तो रिसर्च नहीं, राइट? तो हैव दैट हाइपोथेसिस, कलेक्ट दैट डेटा, राइट? वंस यू हैव काइंड ऑफ थॉट अबाउट व्हाट आर द पॉसिबल कॉजेज एंड सॉल्यूशन, एंड देन एनालाइज दैट डेटा, करेक्ट? यू हैव टू डू थिंकिंग, रीडिंग, आस्किंग अबाउट इंफॉर्मेशन फॉर कलेक्शन एंड ऑल्सो अबाउट एनालिसिस। आपको क्या लगता है, किसी और इंग्लिश के टीचर से पूछा, आपको क्या लगता है ये मेथड सही है कि नहीं सही है, आपको ये बात मानती, बात करिए, सुनिए, पढ़िए, देखिए, रीच आउट, राइट? Have that analysis done, and then you are overcoming it. Use that and implement it, right? And वो जब result आए तो share the result. Action research में अगर आप कहीं पढ़ेंगे, कहीं भी पढ़ेंगे, तो sharing of result भी, उसका भी बड़ा कीमत है कि आपने ये तो पा लिया लेकिन आपने बताया ही नहीं भाई अपने घर में रखने से क्या फायदा। Like in this group you can share, this is what we, like right now we did, you know, we shared your result, you shared your result कि ऐसा आपने किया उससे English improve हुई, simple. राइट? इट्स अ फॉर्म ऑफ एक्शन रिसर्च, बट डॉक्यूमेंटेड, क्योंकि आप सिर्फ वर्बल रखेंगे तो चीजें रह नहीं जाएंगी, राइट? वो आप ही के ध्यान में रहेंगी, आप अपनी ही कम्युनिटी में, अपनी ही स्कूल में, अपने ही डिफरेंट टीचर्स के साथ शेयर नहीं कर पाएंगे, राइट? इजीली, क्योंकि हर बार आपको टाइम नहीं मिलेगा अपने एक्सपीरियंस को बताने का या करने का, और उसमें कई चीजें आप भूल जाते हैं, ओवर द टाइम आप भूल जाते हैं। पहले साल 10 चीजें याद रहती हैं, दूसरे साल 8 रहती हैं, तीसरे साल 6 रह जाती हैं, फिर मोटी मोटा बात होती रह जाती है, राइट? जबकि आपने जब पहले साल में पढ़ाया होगा बहुत सारे और एफर्ट्स लगाए होंगे। पुट दैट इन प्लेस, डॉक्यूमेंट इट एज मच एज पॉसिबल, राइट? सो डूइंग एक्शन रिसर्च इज अनदर वे ऑफ, इज अ वेरी वेरी प्रोग्रेसिव प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड एंड यूजेस रिफ्लेक्शन इन अ बिग वे। गेट द फीडबैक, कलेक्ट डेटा विथ योर हाइपोथेसिस, एक्ट अपॉन, राइट? एंड आफ्टर एनालाइजिंग द डेटा, राइट? द अदर द थर्ड पॉइंट इन इज कोलैबोरेटिव लर्निंग। अच्छा, मैं जस्ट आप सबके साथ शेयर कर दूं कि मेरा सेशन बैक टू बैक है, इस ये सेशन है और इसके बाद भी दूसरा टाइम टेबल और कैलेंडर का सेशन है। तो हम 4 बजे जब इस सेशन को क्लोज करेंगे, आप लोग सब नेक्स्ट सेशन में ज्वाइन कर लेंगे, और इसमें की कुछ चीजें स्पिल ओवर होके उस सेशन में भी जाएंगी, क्योंकि मैं पहले से ही जानता था कि ये ज़्यादा क्या बोलना चाहिए, इंटेंस टॉपिक है। टाइम टेबलिंग तो आप लोग एकदम उसमें महारत हासिल करते हैं, तो वो मैं थोड़ा 40 मिनट का, 45 मिनट का ही लूंगा। ये सेशन हम थोड़ा सा स्पिल ओवर कर जाएं, तो नेक्स्ट सेशन जो दूसरा लिंक आपके साथ शेयर होगा उसमें आएंगे हम, टाइम टेबल वाला सेशन, उसमें हम फिर से कंटिन्यू। सो कंटिन्यूइंग ऑन कोलैबोरेटिव लर्निंग, राइट?
तीसरा पॉइंट है कोलैबोरेटिव लर्निंग का। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है रिफ्लेक्शन के लिए कि आप लोग आपके यहाँ एक पीयर्स में एक कोऑपरेटिव एनवायरमेंट रहे, राइट, इंस्टेड ऑफ अ कॉम्पिटिटिव एनवायरमेंट। और मैं मतलब क्या कहूँ, यही चीजें सब ये सिर्फ टीचर के लिए है इनसाइड। हमारे जैसा बड़ा स्कूल, केपीएस जैसा बड़ा स्कूल जहाँ क्लास सिक्स में चार टीचर इंग्लिश के होते हैं, क्लास सेवेंथ में चार टीचर इंग्लिश के होते हैं, क्लास एट्थ में चार टीचर इंग्लिश के होते हैं, क्लास सिक्स सेवेंथ एट्थ को मिला के पढ़ाने वाले दस आठ दस टीचर होते हैं इंग्लिश के, राइट। लेकिन अगर उनमें कोऑपरेटिव एनवायरमेंट ना हो, राइट, और कॉम्पिटिटिव एनवायरमेंट आ जाए कि मैं बेहतर टीचर हूँ उससे, वो बेहतर टीचर है मेरे से, मेरा लेसन प्लान वो ना देखे, उसका लेसन प्लान मैं ना देखूँ, तो देन वॉट विल हैपन इज देन द टीचिंग लर्निंग विल गेट वेरी बैडली अफेक्टेड। और यही बात इन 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 बिगर सेंसेस, आज नेशनल एजुकेशन पॉलिसी स्कूल कॉम्प्लेक्सेस की बात कर रहा है, तो बिगर सेंसेस में इंपॉर्टेंट है। एज अ स्कूल सिस्टम ऑल्सो यू नीड टू हैव अ कोऑपरेटिव एनवायरमेंट फॉर ऑफ अ कोलैबोरेटिव लर्निंग, दो जन तीन जन साथ में मिलकर लर्निंग करें। जब आप अपने बच्चों को बोलते हैं प्रोजेक्ट करो, प्रोजेक्ट क्या है, पर्पज क्या है उसका, कोलैबोरेशन के साथ है ना, वो चार लोग मिलकर एक पर्टिकुलर काम करते हैं, राइट। सो हैव दैट कोलैबोरेटिव लर्निंग एक्सपीरियंस, बिकॉज वॉट दैट डज इट, इट गिव्स अ रिफ्लेक्शन टू इंडिविजुअल, हर एक को अपने बारे में बताता है, क्योंकि वो किसी और का के साथ कोलैबोरेट करके काम कर रहे होते हैं, क्योंकि वो हर कोई अपने अपने एक्सपीरियंस शेयर करते हैं ना, तो इट हैज अ वेरी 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 इंपॉर्टेंट फीडबैक। फोर्थ इज रिकॉर्डिंग ऑफ लेसन। नाउ ये सुनने में बड़ा अजीब लगता आज के छह महीने पहले, लेसन कैसे रिकॉर्ड करेंगे, क्लास चल रही है और कोई वीडियो लेके करेगा क्या, आज के छह महीने पहले कोई इस बात को मानता ही नहीं, राइट। आज अभी इस वक्त ये हमारा सेशन रिकॉर्ड हो रहा है, एससीईआरटी रिकॉर्ड कर रही मेरे सेशन, राइट। अब इफ आई गेट द वीडियो रिकॉर्डिंग ऑफ दिस सेशन, आई वुड लाइक टू रिफ्लेक्ट अपॉन कि मैंने कैसा पढ़ाया, मैंने क्या सही किया, क्या नहीं किया, कैसे टाइम वेस्ट कर दिया शायद, कि अचानक पौने चार बज गया और मैं पॉइंट नंबर फोर पे हूं अपने सेशन के 34 स्लाइड में से 16 ही स्लाइड पहुंचा हूं, तो मैंने क्या खराब से स्पीड नहीं रखी थी क्या, आई डिडंट कीप ट्रैक ऑफ टाइम, व्हाट वेंट रॉन्ग, राइट, या मैं कैसे बात कर रहा था, क्या मैं फीडबैक नहीं ले रहा था, या मैं बहुत ज्यादा फीडबैक ले रहा था। दीज थिंग्स दिस रिकॉर्डेड सेशन कैन गिव मी अ वेरी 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 गुड रिफ्लेक्शन, और किसी और को नहीं देखना। मैं वापस उस बात पे जा रहा हूँ कि मेरा मन दर्पण कहला है ना, मेरा आईना, आईना मेरा अक्स दिखाता है, मेरे अंदर की बात बताता है, तो मुझको इंटरनलाइज करना है, मुझे किसी और को बताने की आवश्यकता नहीं है। एससीईआरटी मुझे मत बताए कि आपके सेशन में देखिए ये गलती हो गई थी, करेक्ट। एज स्कूल हेड्स ऑल्सो आई वुड से, आई मीन अगर आपने ये एम्पावर कर दिया अपने टीचर को कि वो अपने सेशंस रिकॉर्ड करने लगे, इमेजिन क्या ब्यूटिफुल आप फीडबैक मैकेनिज्म ले आएंगे, क्या ब्यूटिफुल इम्प्रोवाइजेशन ले आएंगे इस रिफ्लेक्शन प्रोसेस प्रोसीजर से, इस मेथडोलॉजी से, राइट। क्योंकि क्या होता है कि जब हम पढ़ा रहे होते हैं तो कई बार हम कई चीजों से अनभिज्ञ रहते हैं, राइट। एक बच्चे ने आंसर कर दिया तो यस मैम कर दिया, तो हमारा फोकस उसकी तरफ चला गया, और कोई दूसरा बच्चा मुंह बना रहा था क्या देखो, तो हमारा समहाउ चेहरा ही, हमारा फोकस ही नहीं गया उस तरफ, वी मिस्ड इट आउट। बट हैड देयर बीन अ रिकॉर्डिंग, वी वुड हैव सीन, वुड हैव सेड, अरे 10-15 बच्चों का मुंह बन गया था, मैं तो सिर्फ एक बच्चे इस तरफ वाले बच्चे पे ध्यान दी, तो दिस यू विल इंप्रूव इन द नेक्स्ट क्लास, राइट। सो दिस इज अ वेरी वेरी ब्यूटिफुल मेथोडोलॉजी ऑफ रिकॉर्डिंग लेसन। ऑनलाइन दुनिया में तो इसको 100% इम्प्लीमेंट कर दीजिए, आप लोग यहाँ अभी ऑनलाइन क्लासेस चलेंगी और रिकॉर्डिंग होगी, जैसे सिस्को वेबएक्स में हो रहा होगा या किसी और में होगा, 100% अपने टीचर्स के साथ बोलेगा कि इसको आप इम्प्लीमेंट करिए, गो बैक एंड रिफ्लेक्ट योर लेसन्स बाय लुकिंग एट योर लेसन्स। आपको अपनी रिकॉर्डिंग, अपनी आवाज सुनना अच्छा नहीं लगेगा, मैं बता रहा हूँ। कभी आपने ऐसा एक्सपीरियंस किया है कि आपको सब लोग बोलते थे बहुत अच्छा गाती है, बहुत अच्छा गाती है, बहुत अच्छा गाती हो भाई, बहुत अच्छा, जरा सुनाओ, तो आपने सुनाया होना, सब लोग बहुत बड़ाई किए, एक दिन आपने रिकॉर्ड कर लिया मोबाइल में है ना, और उसके बाद प्ले किया, ले ऐसा लगा कि जैसे मतलब इतना बेसुरा मैं गाता हूं, ये इतना खराब हुआ था, सब लोग ऐसी ही बड़ाई कर रहे थे मेरी, ऐसी महसूसियत आपको आएगी। जैसा शुरुआत में शायद ट्रीजा ना, ट्रीजा कह रही थी कि मैं शीशे में देख के बोलती हूँ, शीशे में देखने से आपको पता था मैं बड़ा मुंह ऐसे ऐसे बना रही हूँ, थोड़ा सा बना बना के बोल रही हूँ, नहीं नहीं इसको ठीक करना है मुझे, रिफ्लेक्शन।
So this recording lessons will give you a beautiful reflection, right? It will trigger the whole reflective thinking process inside your teacher. Utilize that in the teaching learning process. This is an excellent reflective process, right? Because, you know, अच्छा ये पूरे अगर आप पूरे क्लासरूम की बात करें तो बहुत सारी चीजें बता सकते, वेयर डू यू स्टैंड, आप पता चला एक ही बच्चे के सामने खड़े हो रहे हैं, राइट? ये बाद में पता चलता है, उस समय हमको नहीं पता चलता। अगर वीडियो रिकॉर्डिंग देखेंगे तो पता चलेगा, नहीं तो क्लास जब पढ़ा रहे हैं तब नहीं समझ में आएगा, राइट? हाउ मच डू यू टॉक, राइट? अबाउट व्हाट वर यू टॉकिंग? क्या आपने आज 40 मिनट की क्लास को में कहानी में 20 मिनट खर्चा कर दिया और कंटेंट में 20 मिनट ही खर्चा किया, या अनरिलेटेड टू द आउटकम आपने डिस्कशन कर लिया? तो दीज आर द थिंग्स विच यू कैन गेट द फीडबैक फ्रॉम योर ओन रिकॉर्डिंग, राइट? सो दिस इज एन एक्सलेंट रिकॉर्डिंग, इज एन एक्सलेंट टूल और मेथडोलॉजी ऑफ रिफ्लेक्शन, राइट? Yet another, which mostly you people must be doing, the whole teacher educators feedback observation. आप लोग करते हैं observer आप क्या हैं? Observation process लगाते हैं स्कूलों में, अपने स्कूलों में जहां भी आप principal रहे हैं या teacher रहे हैं, observation आपने यहाँ होता है? नहीं होता सर, हम लोग खुद कर लेते हैं। अपना observation खुद कर लेते हैं या peers के through कराते हैं? पीएस के थ्रू ना, ये आई मीन, तो आई जस्ट जंप टू द अदर वन इज ऑब्वियसली अपने ही स्कूल सिस्टम में एक एज अ प्रिंसिपल, बिकॉज़ यू विल बी लीडिंग द स्कूल, सो यू शुड हैव, यू मस्ट हैव दिस ऑब्जर्वेशन सिस्टम अवेलेबल, बिकॉज़ और वो ऑब्जर्वेशन करके अगर आपने, आप एडमिनिस्ट्रेटर के लिए मत बनाइए ऑब्जर्वेशन, वो उस टीचर के रिफ्लेक्शन के लिए बनाइए कि भाई कोई और आकर के बैठ जाए, जैसा आपने कहा कि टीचर पीयर ऑब्जर्वेशन करता है, दिस इज ऑल्सो गुड, बट again I am again repeating to you all, whether it is recording lesson, whether it is collaborative learning, whether it is observer, whether it is peer observation, is there a system for it? Na kya aapne ek mahine mein ek bar peer observation kiya aur us observation ke ko in mane apne mein sort of absorb karke aur improvement lane ke liye koi dusri cheez ki ki nahi? So you may observe, invite a peer apni taraf se, or this is a beautiful methodology. जिस किसी ने भी पीयर ऑब्जर्वेशन किया है ना, इफ यू कैन राइट ऑन द चैट विंडो, यस इट विल बी वेरी नाइस, आईड लाइक टू सी कि कितने लोगों ने पीयर ऑब्जर्वेशन कराया है अपने जीवन में एक भी बार, है ना? और एक भी बार पूरे 10-15 साल के टीचिंग करियर में, 20 साल के टीचिंग करियर में आपने एक भी बार अगर पीयर से ऑब्जर्व करवाया है अपनी क्लास, उसको अपनी क्लास में बैठ के ऑब्जर्वेशन करने के लिए कहा है? अगेन मैं बोल रहा हूँ, ऑनलाइन में तो ये बहुत आसान है पीयर को ऑब्जर्व करवाना, अपना लिंक भेजिए, तुम मेरी क्लास ऑब्जर्व कर लेना और मुझे फीडबैक देना, मैं यहीं पे मनीषा को बोल दिया कि भाई मनीषा आप मेरे को ना मेरे सेशन का फीडबैक आप बाद में दीजिएगा, क्योंकि आप आउटसाइड ऑब्जर्वर की तरह से ऑब्जर्व कर रहे होंगे, है ना? एंड यू कैन मेक अ व्हाट ऑब्जर्वेशंस डू यू वांट, राइट? व्हाट एग्जैक्टली you want to get observed for, कि teacher engage, student engagement कितना था, या content क्या था, या time keeping कैसी थी, you can have multiple points to observe for, right? तो इसलिए आप हमेशा इसको एक positive feedback की तरह से consider करें, right? Your observation has to be viewed in a positive way, not a negative. You have to understand that this is a very very, it has to be considered positively. और उसी तरह से आपके peer आपको share भी करें, right? But these are very very, this mutual observation, right, बहुत फायदेमंद है ये। उस तरह से कहते हैं ना, you scratch my back, I'll scratch yours, कि भाई ठीक है मैं तुम्हारी क्लास ऑब्जर्व करता हूँ, तुम मेरी क्लास ऑब्जर्व करो, दोनों की कमजोरी एक ही दूसरे को तो पता है, शेयर करें, लेकिन ओवरऑल इससे हम कैसे डेवलपमेंट लेकर के आए, दैट इज दी दैट्स द की दैट वी आर लुकिंग एट, करेक्ट? So with this, I will ask the SCRT to stop the session. It is 3:59. और दो मिनट में हम वापस ज्वाइन कर लेंगे सेशन को. Is SCRT okay with that? Okay. तो SCRT ही एंड करेगी सेशन को. Yes. Quick. हाँ. Okay. So. मैं